बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर डॉक्टर सलीम अख्तर वीवर्स आप लोगों से मुखातिब हूँ। मेरा आज का टॉपिक निहायत ही अहम है। मेरा आज का टॉपिक है मैदे में तेज़ाबियत, एसिडिटी। तो वीवर्स, मैदे की तफसील जानने से पहले अलामात का, सिम्टम का जानना ज़रूरी है, ताकि जब तक अलामात और सिम्टम के बारे में आपको पता नहीं चलेगा तब तक आप कोई खुद डायग्नोस नहीं कर सकते कि मुझे क्या प्रॉब्लम है। अब मैदे में तेज़ाबियत, एसिडिटी का अलामात का जानना नहायत ही ज़रूरी है। नंबर 1, सीने में जलन, गले में जलन। नंबर 2, पेट का भरा भरा रहना। नंबर 3, मैदे का ज़ख़म। नंबर 4, मैदे के दर्द यानी कि मैदे में पेन। मुंह का टेस्ट कड़वा रहना। थकन का एहसास, जिस्म गिरा गिरा सा रहना। चिड़चिड़ापन, गुस्सा। विवर्स, आंतों में हवा का भर जाना। पेट का दर्द का रहना। टेंशन, एंजाइटी। अगर स्टमक आपका डिस्टर्ब है तो इसकी वजह से टेंशन, एंजाइटी भी आपको हो जाएगी। विवर्स, खट्टे डकार का आना, ये सारी सिम्टम, अलामात जो है मैं स्टमक की तेज़ाबियत, एसिडिटी की बता रहा हूं। पेट भरा भरा सा रहना, थोड़ा सा खा लें जैसे बहुत खा लिया। विवर्स, मुंह का टेस्ट का कड़वा रहना, ये सारे सिम्टम मैदे में तेज़ाबियत और एसिडिटी की वजह से होती हैं। और मैदे में शदीद दर्द होगी, इतनी शदीद दर्द कि आप कहेंगे बस मुझे कोई जल्दी से कोई ऐसी मेडिसिन मिल जाए जिसकी वजह से मेरे मैदे के दर्द ख़त्म हो जाए। मैदे में दर्द उस वक्त होती है जब आपको बहुत ज़्यादा मैदे में पुरानी और नई सोजिश हो, वरम हो। मैदे में सोजिश और तेज़ाबियत की वजह से होती है वरम, सोजिश, तेज़ाबियत एसिडिटी की वजह से होगी। विवर्स, आपके सीने में और गले में इतनी जलन होगी कि आपसे बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। तो विवर्स, मैं 30 से 35 साल की एक्सपीरियंस जो मैं अपने क्लिनिक में पेशेंट को देता हूं और फौरन चंद दिनों में रिजल्ट ले लेता हूं। इंशाल्लाह मैं आप लोगों को वो मेडिसिन आप लोगों से व्यूअर्स शेयर करूंगा। तो आप मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और देखिए। इंशाल्लाह इस मेडिसिन से बहुत ज़्यादा आप लोगों को फ़ायदा होगा। व्यूअर्स, अलामात तो मैंने चीदा आपको बता दिया, लेकिन व्यूअर्स कुछ अलामात ऐसी भी होती हैं जो आपको बज़ाहिर पता नहीं चलता। मिसाल के तौर पे कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ का रहना, वो भी मैदे में तेज़ाबियत, एसिडिटी पैदा करती है। तो व्यूअर्स, कॉन्स्टिपेशन, तेज़ाबियत, एसिडिटी जो है वो आपके तमाम बीमारियों का मजमुआ है। अगर आपके स्टमक में आपके अगर कॉन्स्टिपेशन और कब्ज़ रहेगी तो तमाम बीमारियां, समझे आपने तमाम बीमारियों को दावत दे दी। लिहाजा कब्ज़ नहीं होना चाहिए, यानी कि डेली आपको जो है डेली खाना आना चाहिए, डेली आपको मोशन आना चाहिए, ताकि आपका पेट खाली हो, स्टमक खाली हो। ये तो चीदा अलामात थी। और स्टमक की वजह से थकावट का एहसास बहुत ज़्यादा होगा। व्यूअर्स, आप लोगों को बहुत ज़्यादा थकावट होगी, आपको चिड़चिड़ापन होगा, गुस्सा होगा। ये सारी अलामात हैं स्टमक में तेज़ाबियत, एसिडिटी की वजह से। तो व्यूअर्स, ये तो अलामात थी, लेकिन परहेज करना भी बहुत ज़रूरी है। परहेज में क्या है? सबसे पहले टाइम पे खाना। सुबह का नाश्ता ज़रूर कीजिए। दोपहर का खाना टाइम पे ज़रूर खाइए। रात का खाना टाइम पे ज़रूर खाइए। व्यूअर्स, जब तक आप टाइम पे खाना नहीं खाएंगे तो क्या होगा? मैदे में तेज़ाबियत, एसिडिटी होगी, मैदे में सोजिश हो जाएगी, मैदे में वरम हो जाएगा, और जिसकी वजह से मैदे में आपके जख्म हो जाएगा। तो व्यूअर्स, टाइम पे खाना बहुत ज़रूरी है। और खाना खाने के बाद टाइम पे सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाने में
10 से 15 मिनट के बाद 10 से 15 मिनट लाजमी चहलकदमी ज़रूर कर लीजिए, चहलकदमी ज़रूर कीजिए। खाना खाने के बाद लेटना बैठना नहीं है। अगर आप लेटेंगे बैठेंगे तो स्टमक सही वर्क नहीं करेगा। तो लिहाजा तीनों टाइम सुबह, दोपहर और रात आप चहलकदमी ज़रूर कीजिए ताकि स्टमक आपका प्रॉपर तौर पे काम कर सके। अक्सर लोग स्टमक की तेजाबियत एसिडिटी तभी बनती है जब आपका जो है आपके खाना टाइम पे नहीं होता। आपने सुबह नाश्ता किया, बाज़ दफ़ा नहीं किया, दोपहर का खाना खाया, और खाया तो लेट खाया, ठीक है ना जी। तो लिहाजा टाइम पे खाना बहुत ज़रूरी है। नंबर 2, परहेज में पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। मैं हर वीडियो में अपने व्यूवर्स को ज़रूर कहता हूँ कि पानी का इस्तेमाल ज़रूर रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। प्यास ना भी लगे तो पानी ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। 10, 12, 13 गिलास लाजमी पानी आप लोग पिया करें पूरे दिन में। 10, 12 गिलास कोई ज़्यादा नहीं है, ठीक है जी। पानी का इस्तेमाल लाजमी कीजिए। फास्ट फूड से परहेज कीजिए। ये जो कोल्ड ड्रिंक्स आप लोग इस्तेमाल करते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स भी तेजाबियत एसिडिटी पैदा करती है, ठीक है। ये कोल्ड ड्रिंक्स ना इस्तेमाल कीजिए। करना है तो बहुत कम रेयर इस्तेमाल कीजिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि कोल्ड ड्रिंक। अक्सर लोग कोल्ड ड्रिंक्स खाने के साथ ज़रूर इस्तेमाल करते हैं और वो भी तेजाबियत एसिडिटी पैदा करती है। तो व्यूअर्स, ये परहेज है, लेकिन इसमें 2-4 परहेज और भी हैं जो करना बहुत ही ज़रूरी है। एक तो मैंने पानी का बता दिया, फास्ट फूड का बता दिया, कोल्ड ड्रिंक्स का बता दिया। नंबर 3 व्यूअर्स, अगर आप जो है चहलकदमी करेंगे, ये मैंने पहले भी बताया, चहलकदमी करेंगे तो आपका स्टमक बिल्कुल ठीक रहेगा। स्टमक ठीक है तो समझिए आप हर लिहाज से ठीक है, असाबी लिहाज से, पठों के लिहाज से, चिड़चिड़ापन, टेंशन, एंजाइटी, इन सब चीज़ों से आप महफूज रहेंगे। व्यूअर्स, ये जितनी भी होटलिंग है, तेज मिर्च मसाले हैं, उनसे परहेज कीजिए। और हम लोग बड़ा स्पाइसी चीज़ें खाते हैं, भून के चीज़। जब तक हम भुना हुआ चीज़ ना खाएं तब तक हमें सुकून नहीं मिलता। तो खुदाया, ये बहुत ज़्यादा आप लोग तेज़ मिर्च मसालों से अवॉइड कीजिए, स्पाइसी चीज़ों से परहेज कीजिए और दही का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। दही ज़रूर खाइए। तेजाबियत एसिडिटी दही जो है वो ख़त्म करती है। और व्यूअर्स, ये जो स्टमक है ये आपका हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है। अगर ये डिस्टर्ब है तो सारे पूरी एनाटॉमी आपकी डिस्टर्ब है। तो लिहाजा आपका मैदे का सही होना निहायत ही ज़रूरी है। मैदे के पुराने सोजिश, नए सोजिश यानी कि वर्म जिसे पड़ जाता है। अक्सर लोग अल्ट्रासाउंड करके आते हैं तो ये दिखाते हैं कि डॉक्टर साहब मेरे मैदे में सोजिश है, वर्म है। मैदे का जो वर्म और सोजिश कैसे पता चलेगा? अल्ट्रासाउंड करवाएंगे तो अल्ट्रासाउंड में पता चलेगा कि आपके मैदे में सोजिश है, वर्म है, जिसकी वजह से आपको मैदे में दर्द, शदीद दर्द होती है और मैदे में जख्म है। तो व्यूअर्स, कहने का मकसद है कि जो मैं आपको रेमेडी बताऊंगा इससे आपके तेजाबियत एसिडिटी ख़त्म भी होगा और गैस्ट्राइटिस, गैस भी ख़त्म होगी, ठीक है ना जी। गैस ख़त्म होगी, सीने की जलन भी ख़त्म होगी, पेट भरा भरा, तना तना, फूला फूला, वो भी ख़त्म होगा। तो अगर अल्ट्रासाउंड आप करवाएंगे तो उसमें आपके मैदे में सोजिश, पुरानी नई सोजिश, वर्म, आपको पता चलेगा कि मैदे में तेजाबियत एसिडिटी है, मैदे में ज़ख्म है। तो व्यूअर्स, मकसद कहने का है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है टाइम पे सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना टाइम पे खाइए, पानी ज़्यादा पीजिए और हर खाना खाने के बाद चहलकदमी ज़रूर कीजिए। तो इस अगर आपका स्टमक ठीक है तो आप हर लिहाज से ठीक है, आप फिट होंगे, अपने आप को फिट महसूस करेंगे। तो लिहाजा मैं आज जो रेमेडी आपको बताने लगा हूँ, इस रेमेडी से आपकी इंशाल्लाह ना तो मैदे में तेजाबियत एसिडिटी ठीक होगी बल्कि आपका असाबी प्रॉब्लम, पठों की प्रॉब्लम भी जो है वो आपकी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी और चिड़चिड़ापन, गुस्सा ये भी ख़त्म हो जाएगा। तो व्यूअर्स,
नोट फरमा लीजिए मेरे मेडिसिन के बारे में, स्टमक की मेडिसिन, तेजाबियत, एसिडिटी, सीने में जलन और जितनी मैंने आपको जो है सिम्टम बताए, अलामात बताए, इसके मुताबिक हो तो आप ये मेडिसिन ज़रूर अपने घर की जीनत बनाएं और अपने घर पे रखिए और इसको इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो नोट फरमा लीजिए आर नंबर 5, इसके 7 ड्रॉप्स सुबह शाम आधा कप पानी में मिला के आधे घंटे बाद इस्तेमाल कीजिए। नंबर 2 एबिस नाइग्रा 200। नंबर 3 नक्स वमिका 200। जो मैंने एबिस नाइग्रा विवर्स बताया है, इसके 5 कतरे दोपहर में खाना खाने के बाद, और जैसे मैंने पहले बताया कि नक्स वमिका 200 बेशक आप मसूद की ले लीजिए, इसके 5 कतरे रात में खाना खाने के बाद इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह आपके स्टमक की, मैदे की तेजाबियत, एसिडिटी, सीने की जलन, खट्टी डकार, अंतड़ियों में हवा का भरना, गैस बहुत ज्यादा बनना, पेट का फूलना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज, चिड़चिड़ापन, एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन, ये इंशाल्लाह इन मेडिसिन से जाता रहेगा और आप बिल्कुल सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाएंगे। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और व्यूअर्स मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए ताकि जो लोग स्टमक के हाथों मजबूर हैं, मजबूर से मेरे मुराद है परेशान हैं, इनकी परेशानियां ख़त्म हों और सेहत और तंदुरुस्त हो जाएं। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।